हेलो एवरीवन, मैं अमन गिरी आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल कम्पीट एंड क्रैक पे स्वागत करता हूं। अगर आप चैनल पर नए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। हमें सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि हमारी जो न्यूज़ होती है वो बिल्कुल ऑथेंटिक होती है। आज की इस वीडियो में हम यूपीपीसीएल एजुकेटिव असिस्टेंट के रिजल्ट की बात करेंगे कि आपका रिजल्ट कब तक आ सकता है। हालांकि मैंने रिजल्ट के बारे में आपसे लगभग 1 महीने पहले ही जब आपकी आंसर की आई हुई थी तब भी बता दिया था कि आपका रिजल्ट जो है लगभग 10 जनवरी के आसपास आ सकती है। हालांकि उस समय एग्जैक्ट डेट बताना पॉसिबल नहीं था, तो कुछ कुछ दिन इधर उधर हो सकता है, लेकिन मैं अब बता दूं कि आपका रिजल्ट जो है 15 जनवरी के आसपास आने की बहुत ज़्यादा संभावना है। बहुत ज़्यादा चांसेज है कि आपको रिजल्ट 12 से 17 जनवरी के बीच में देखने को मिल जाए। तो आप ये समझिए कि इस हफ्ते आपका रिजल्ट आ जाएगा। और इसके बारे में मैंने आज से 5 दिन पहले भी जहाँ पे मैं अपडेट देता हूँ सभी एग्जाम से रिलेटेड, जिसमें मैंने बताया था कि यूपीपीसीएल का जो रिजल्ट है आमतौर पर 45 से 50 दिन के अंदर आ जाता है। और देखा जाए कि आपका एग्ज़ाम जो है ये 21 नवंबर से 30 नवंबर के बीच हुआ था, तो वहाँ से अगर आप 45 से 50 दिन जोड़ेंगे तो वो भी आपका 15 जनवरी के आसपास बैठता है। तो आपका जो रिजल्ट आने की संभावना है ये 15 जनवरी के आसपास है। होप आप समझ रहे होंगे हमारे जो डेट बताई गई, जो न्यूज़ दी गई वो ऑथेंटिक है। और बात की जाए कट ऑफ की, तो कट ऑफ आपकी इसकी जो है इसके बारे में चर्चा नहीं करेंगे क्योंकि एक हफ्ते में आपका रिजल्ट ही आने वाला है। तो कट ऑफ के बारे में चर्चा करना कोई मतलब नहीं है इसका। आप टाइपिंग करते रहिए और आई होप कि आपकी टाइपिंग बहुत अच्छी जा रही होगी और आप अच्छी स्पीड प्राप्त कर रहे होंगे। और अगर आपको स्पीड अच्छी नहीं मिल रही है, अभी शुरुआत किया है आपने, तो आप अपनी एक्यूरेसी पे ध्यान दीजिए। आप एक्यूरेसी पे फोकस कीजिए, स्पीड फोकस मत कीजिए। आप टाइपिंग करते रहिए और टाइपिंग आवर को बढ़ाइए, आपकी स्पीड अपने आप बढ़ जाएगी। पहला फोकस आपका एक्यूरेसी पे होना चाहिए कि जो भी आप टाइप करें वो 100% सही एक्यूरेसी के साथ हो। चलिए इसी के साथ वीडियो को समाप्त करते हैं और आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि जो न्यूज़ यहाँ दी जाती है वो बिल्कुल ऑथेंटिक और सही होती है। और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा, क्योंकि आपके सब्सक्रिप्शन, लाइक, शेयर ही हमारा मोटिवेशन होता है, जो हमें मोटिवेट करता है आपके लिए बेहतर से बेहतर कंटेंट देने का। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।